Hello students, today I will explain you the poem number 5th, Our Casuarina Tree, written by Toru Dutt. I will explain you this poem stanza by stanza. I will read out stanza and explain the poem and the inner feeling of the poetess Toru Dutt by the meaning of the difficult words. ये पोयम तोरू दत्त ने लिखा था। बंगाली पोएटेस हैं ये। कैसुरिना ट्री, ओक ट्री के समान है ये, और इनकी ज़्यादातर इन्होंने जो पोयम लिखी है वो फ्रेंच और इंग्लिश लैंग्वेज में है। ये इन्होंने जिस ट्री के बारे में लिखा है इसलिए लिखा है कि इनके जो भाई और बहन थे अब्जू एंड आरू, उनके साथ इस पेड़ के नीचे खेला करती थी। शी यूज्ड टू प्ले अंडर दिस ट्री, और वो मेमोरी इनके दिमाग में है। फर्स्ट स्टेंजा है, like a huge python winding round and round, the rugged trunk indented deep with scars, up to its very summit near the stars, a creeper climbs in whose embraces bound no other tree could live, but gallantly the giant wears the scarf, and flowers are hung in crimson clusters, all the boughs among, whereon all day are gathered bird and bee, and oft at nights the garden overflows with one sweet song that seems to have no close, sung darkling from our tree while men repose। इस स्टेंजा में बताया गया है कि कैसुरिना ट्री बहुत बड़ा है और उससे बेला लपट गई है, अच्छी मोटी बेला उससे लपट गई है, और उस बेले ने इतनी कस के उस ट्री को पकड़ा हुआ है कि वहाँ निशान बन गए हैं। और यदि कैसुरिना ट्री की जगह और कोई पेड़ होता तो वो जीवित नहीं रहता, लेकिन ये जीवित है और उस पेड़ की डाल में लाल फूल गुच्छे के रूप में लगे हुए हैं, और दिन के समय में वहाँ पर पक्षी, बर्ड और भी मधुमक्खियाँ आती हैं, और रात के समय में रात भर एक गीत गाया जाता है, और ऐसा लगता है कि ये ख़त्म ही नहीं होगा उस अंधेरे में, जबकि हम लोग सो जाते हैं। सेकंड स्टेंजा है, When first my casement is wide open thrown, at dawn my eyes delighted on it rest. Sometimes and most in winter on its crest, a grey baboon sits statue like alone, watching the sunrise while on lower boughs his funny offspring leap about and play. And far and near kokilas hail the day, and to their pastures wend our sleepy cows, and in the shadow on the broad tank cast by that hoar tree, so beautiful and vast, the water lilies spring like snow and mast। इस स्टेंजा में बताया गया है कि जब जो पोएटेस हैं अपनी खिड़की को खोलती हैं सुबह सुबह, तो सामने उन्हें वो पेड़ दिखता है कैसुरिना ट्री, और उसकी सबसे ऊपर की डाल में एक बबून, एक बंदर बैठा हुआ है जो सनराइज़ को टकटकी लगाकर देख रहा है, और नीचे की छोटी डालों में छोटे छोटे बंदर के बच्चे खेल रहे हैं, उछल रहे हैं,
और कभी दूर कभी पास से कोयलों का वो गीत सुनाई पड़ता है जो वेलकम सॉन्ग है। और गाय सुबह सुबह उठकर ऊँघते हुए, थोड़ी नींद है उनको, और अपने चारागाह की ओर जा रही हैं। और एक तालाब है, तालाब के सामने के बाजू में कैसुरिना ट्री है, उसकी छाँव वहाँ पड़ रही है जो बहुत अच्छा दिख रहा है। और वाटर लिली एक प्रकार का कमल का फूल जो सफ़ेद कलर का होता है, वो ऐसे लग रहा है जैसे बर्फ़ रखी हो, बर्फ़ को वैसा आकार दे दिया गया हो। तीसरा स्टेंजा है, बट नाउ बिकॉज ऑफ इट्स मैग्निफिकेंस dear is the casuarina to my soul, beneath it we have played, though years may roll, O sweet companions loved with love intense, for your sakes shall the tree be ever dear, blent with your images its soul arise in memory till the hot tears blind mine eyes. What is that dirge like murmur that I hear, like the sea breaking on a single beach? It is the tree's lament and airy speech that happily to the unknown led my reach. इस स्टेंजम बताया गया है कि केवल पेड़ की सुंदरता भव्यता के कारण ही मैं उसे हृदय से नहीं चाहती, अपितु उसका कारण ये भी है कि मैंने अपने भाई बहनों के साथ यहाँ पर समय बिताया, यहाँ खेला है, और इस कारण ये पेड़ मुझे वर्षों तक याद रहेगा। यहाँ पर मेरी भाई बहनों के साथ जो मैं खेलती थी, वो यादें इस पेड़ के साथ मिक्स हो गई हैं, जुड़ी हुई हैं, और मैं तब तक इस पेड़ को याद करती हूँ जब तक मेरी आँखें आंसुओं से ना भर जाएं। जब आँखें आंसू से भर जाती हैं तो धुंधला दिखने लगता है, और मेरे ऐसा लगता है कि ये पेड़ जो है एक दुख भरा गीत गा रहा है, और मुझे ये भी लगता है कि एक न एक दिन ये पेड़ हमें छोड़कर चला जाएगा दूर कहीं। चौथे नंबर का स्टेंजा है, अनलोन येट वेल नोन टू द आई ऑफ फेथ, आई हैव हर्ड दैट वेल फार फार अवे इन डिस्टेंट लैंड्स बाय मैनी आ शेल्टर्ड बे, व्हेन slumbered in its cave the water wraith and the waves gently kissed the classic shore, or France or Italy, beneath the moon when earth lay tranced in a dreamless swan. And every time the music rose before mine inner vision rose up from sublime, thy form, O tree, as in my happy prime I saw thee in my own loved native clime. इस पूरे स्टेंजा के माध्यम से राइटर कहना चाह रही है कि ये जो पेड़ है एक करुण संगीत, दुख भरा संगीत उत्पन्न कर रहा है, ये विलाप कर रहा है, और ये इसकी आवाज़ में दूर दूर से सुन पा रही हूँ। और ऐसी जगह, ऐसी अननोन जगह जहाँ पर वही व्यक्ति जा सकता है जिसे इस जगह पर विश्वास हो। जैसे कि समुद्र की लहरें समुद्र के किनारे में आकर किनारे को टच करके चले जाते हैं, और समुद्र देवता अपनी गुफा में नींद लेते रहते हैं। ये जो पेड़ है, इसकी जो करुण भरी आवाज़ है मुझे बाद तक, दूर तक सुनाई पड़ेगी। क्योंकि इससे हमारी पूरी यादें जुड़ी हुई हैं, और इस पेड़ के नीचे हमने खुशी के पल बिताए हैं। आखिरी वाला स्टेंजा है, लास्ट स्टेंजा है, Therefore I fain would consecrate a lay unto thy honor, tree beloved of those who now in blessed sleep for a repose, dearer than life to me, alas, were they. Mayst thou be numbered when my days are done with deathless trees,
like those in Broadale, under whose awful branches lingered pale fear, trembling, hope, and death, the skeleton, and time the shadow, and though weak the verse, that would thy beauty fain, oh fain, rehearse, may love defend tree from one curse. इसमें इस स्टेंजा में बताया गया है कि इस पेड़ से मेरी यादें जुड़ी हैं, इस पेड़ से मेरे परिवार की यादें जुड़ी हैं। मैं इस पेड़ के सम्मान में कुछ कविताएं लिखना चाहती हूँ, कुछ वर्सेस, कुछ पोयम लिखना चाहती हूँ। ये पेड़ मुझे बहुत प्यारा है। इस पेड़ को देखने से मुझे अपने परिवार के सदस्यों की यादें ताज़ा हो जाती हैं। हो सकता है कि मेरी कविताएं कुछ कमज़ोर हों, लेकिन मैं इस पेड़ के बारे में कुछ ना कुछ लिखूंगी और इसे अमर कर दूंगी। भले ही मैं ना रहूं, ये पेड़ ना रहे, लेकिन इस पेड़ की दास्तान, इस पेड़ की कहानियाँ आगे के दिनों में बताई जाएंगी। तो इस प्रकार हमने इस पोयम के माध्यम से जाना कि जो तोरू दत्त हैं वो एक इस पेड़ का ह्यूमनाइज किया है उन्होंने, मानवीकरण। ओके, धन्यवाद।